उत्तर प्रदेश में जनवरी से लेकर मार्च 2026 तक कहाँ पर बारिश होगी? मौसम विभाग का अनुमान आया है। तो आमतौर पर जनवरी से लेकर मार्च के बीच जब बारिश होती है तब ओलावृष्टि की गतिविधियाँ भी देखने को मिल सकती है। तो मौसम विभाग का ऐसा अनुमान है कि इस जनवरी के महीने में मिर्ज़ापुर, इसके अलावा भदोही, जौनपुर, प्रयागराज, कौशाम्बी, प्रतापगढ़, सुल्तानपुर, अमेठी और रायबरेली इन जिलों में जनवरी के महीने में अच्छी बारिश हो सकती है, ऐसा मौसम विभाग का कहना है। इसके अलावा मौसम विभाग के अनुसार मथुरा के आसपास या फिर गौतम बुद्ध नगर के आसपास भी आमतौर पर जितनी बारिश होती है उतनी बारिश की गतिविधियां देखने को मिल सकती है और सोनभद्र में भी सामान्य के आसपास आमतौर पर जितनी बारिश होती है उतनी बारिश हमें देखने को मिलेगी। इसके अलावा यहाँ पर शाहजहांपुर में भी सामान्य के आसपास जितनी बारिश होती है उतनी बारिश देखने को मिल सकती है, ऐसा मौसम विभाग का अनुमान है। लेकिन बाकी बचे उत्तर प्रदेश के सभी जिलों में आमतौर पर जितनी बारिश होती है उससे कम बारिश रहेगी, यानी कि जिन जिलों का हमने नाम नहीं लिया वहां पर इस जनवरी के महीने में कम बारिश रहेगी, ऐसा मौसम विभाग का अनुमान है। इसके अलावा मौसम विभाग के अनुमान के अनुसार जनवरी से लेकर अगर हम मार्च तक का पूरा अनुमान देखें 3 महीने का, तो इस दौरान सहारनपुर, शामली, मुजफ्फरनगर, बिजनौर, अमरोहा, मुरादाबाद, रामपुर, बरेली, पीलीभीत, बदायूं, संभल, अमरोहा, बुलंदशहर, हापुड़, मेरठ, शामली, बागपत, गाजियाबाद, गौतम बुद्ध नगर, इसके अलावा मथुरा, अलीगढ़, हाथरस, ये जो कुछ जिले हैं या फिर लखीमपुर खीरी तक भी यहाँ पर हमें सामान्य से कम बारिश, यानी कि यहाँ पर कम बारिश होने का अनुमान मौसम विभाग ने दिया है। इसके अलावा यहाँ पर आगरा, एटा के आसपास के थोड़े बहुत इलाके, यहाँ पर आमतौर पर जितनी बारिश होती है उतनी बारिश का अनुमान है और यहाँ पर सोनभद्र में भी आमतौर पर जितनी बारिश होती है उतनी बारिश होगी, ऐसा मौसम विभाग का कहना है। और बाकी बचे उत्तर प्रदेश के सभी जिलों में, चाहे वो अवध के इलाके हो या फिर यहाँ पर पूर्वांचल के इलाके हो, वहाँ पर ज़्यादा बारिश होगी। हाँ, सिर्फ यहाँ पर ललितपुर भी रह गया कि ललितपुर में भी कम बारिश की गतिविधियाँ रहेगी, झांसी में सामान्य के आसपास बारिश रहेगी और बाकी सभी जिलों में ज़्यादा बारिश होने का अनुमान है। तो उत्तर प्रदेश के इस मौसम बुलेटिन में अभी के लिए इतना ही। ऐसे ही वीडियो देखने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।